ओ भाई ये कहानी है एक हफ्ता पहले का। मैं जा रहा था एलिफेंटा समुंदर से शिप से, तो मेरे को अजीब सा एक हेलीकॉप्टर दिखाई दिया कि ऊपर से हेलीकॉप्टर में वो एक आदमी को उठा रहा है या नीचे डाल रहा है। मेरे को इतना समझ में नहीं आ रहा था क्योंकि वो बंदा को रस्से में लटका हुआ था, तो उसके चारों तरफ से एक बोट घूम रहा था। तो फिर मैं इतना समझा नहीं, तो फिर मेरे बाजू में आदमी था, मैं उससे पूछा कि भाई इधर क्या चल रहा है ये सब। तो वो लोग बोला कि शूटिंग चल रहा है या कुछ होगा। तो मेरे को इतना समझ में नहीं आया। तो भाई आप लोग कमेंट करके बताना कि असल में ये क्या है या क्या चल रहा है। तो आज का वीडियो इतना ही, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।